हेलो फ्रेंड, मैं हूँ प्रियांश। फिर से एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने वाला हूँ एक छोटा सा वैक्यूम क्लीनर। चलिए मैं बनाता हूँ, आप वीडियो एंड तक देखते रहना। चलिए बनाते हैं। आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू।